अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपको इस सूट का रिव्यू दूंगी। जैसे आप देख रहे हैं, ये कोई खूबसूरत सूट है ऑर्गेन्जा का, जिसके ऊपर बहुत बारीकी से काम हुआ है, चिकनकारी का। इसकी स्लीव्स इतनी अच्छी बनी हुई है, फ्लिप वाली आप देख सकते हैं। इसके ऊपर कढ़ाई हुई हुई है और इसकी आस्तीन जो ऑर्गेन्जा की है, ये बहुत नाजुक काम हुआ है और ये पार्टी वियर सूट है, कैजुअल सा। आप किसी भी दोस्त या फैमिली फ्रेंड्स या कहीं पे भी फैमिली में भी वेयर करके जा सकते हैं इजीली। इसका दामन इतना कोई प्यारा बना हुआ है। इसका आगे से ट्रायंगल शेप है, नेट का काम हुआ है नीचे दामन के ऊपर और उसके ऊपर कढ़ाई हुई हुई है। इसका बैग भी बहुत खूबसूरत है, मैं अभी आपको दिखाऊंगी। जैसे ये देखें, इसका बैग के ऊपर भी फुल काम हुआ है और ये रिजनेबल प्राइस में है बिल्कुल। मुझे इजीली आराम से 6000 का मिल गया। ज़्यादा महंगा भी नहीं है और बैग के दामन में भी इसके 2 ट्रायंगल वाला डिज़ाइन बना हुआ था और आगे एक सिंगल वाला ट्रायंगल डिज़ाइन बना हुआ था। इसका दुपट्टा भी इतना कोई प्यारा है, ऑर्गेन्जा का है फुल। ये पहन के बहुत इंतहाई खूबसूरत लगता है। दुपट्टे के ऊपर भी हल्की हल्की कढ़ाई है, बिल्कुल कढ़ाई वो वाली है, ये चिकन की हो सकती है इस तरह से ना। और इसके ऊपर पल्स भी लगे हुए हैं। दूर से तो कोई नज़र नहीं आता, लेकिन जब पहनता है ना बंदा, लगता है कि कोई काम हुआ इसके ऊपर। भाई मुझे तो देखते ही बड़ा कोई पसंद आया था ये सूट, क्योंकि ज़्यादा आजकल अब हैवी चलते नहीं है ड्रेसेस, इसी काम की चलते हैं, इसलिए मैंने ये लिया। थैंक यू।